तैयारा सिर्फ जनरेशन फाइटर के तौर पर डिजाइन किया गया है और F-22 की जगह लेगा। लेकिन यहाँ सवाल ये नहीं है कि ये तैयारा कितना ताकतवर होगा, बल्कि सवाल ये है कि इस ताकत को कैसे इस्तेमाल करेगा। इसकी टेक्नोलॉजी ऐसी है कि इसमें मौजूद मसनूई जहानत जंगी मैदान में खुद फैसला करने की सलाहियत रखती है। आप सिर्फ सोच सकते हैं कि जब ये तैयारा किसी दुश्मन के खिलाफ निजाम में उड़ता है तो वो किस तरह पूरे मार्के की पोजीशन बदल सकता है। ये तैयारा हर लिहाज से मुस्तकिल की जंगी तैयारों से मुख्तलिफ है। इसकी स्टील टेक्नोलॉजी और ड्रोन कंट्रोल की खसूसियात इस तैयारी को न सिर्फ नजर से बचाने बल्कि मुकम्मल तौर पर दुश्मन के दिफाई सिस्टम को नाकारा बनाने की सलाहियत देती है।